इस वीडियो विच सेकंड काउंसलिंग दा प्रोसीजर समझांगे, नाल नाल शिफ्टिंग किस तरह हो सकती है, ऐसी किस सिचुएशन च सब लिए एप्लीकेबल है। फर्स्ट काउंसलिंग खत्म हो चुकी है यूनिवर्सिटी वालों, यूनिवर्सिटी ने तुहानू जो तुहाडे रैंक प्रेफरेंस जो तुसी फिल कीता सी, काउंसलिंग विच दो चीज़ां होंदियां ने, तुसी चॉइस फिल कीती है, यूनिवर्सिटी ने तुहाडे रैंक सबजैक्ट और कैटेगरी के मुताबिक तुहानू कॉलेज अलॉट कर दिता, उहदी लास्ट डेट देती 26 तरीक तक तुसी अपनी फीस डिपॉजिट करा देंदे हो, इट मीनस कि रिपोर्टिंग होगी, अगर नहीं जमा करवाते फीस तो रिपोर्टिंग नहीं हुई। नैचुरली दो ही ऑप्शन साढ़े कोल है, आइदर यू आर सैटिस्फाई विद द कॉलेज और नॉट, किसी भी हालत च एडमिशन लैके एडमिशन ना लैके किसी भी हालत, जे एडमिशन लै ली है ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਸੈਕਿੰਡ ਕਾਉਂਸਲਿੰਗ 'ਚ ਵੀ ਜਾ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਐਡਮਿਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਲਈ, ਐਂਟਰੈਂਸ ਟੈਸਟ ਦਿੱਤਾ ਹੈ, ਰਿਪੋਰਟ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਫਿਰ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਸੈਕਿੰਡ ਕਾਉਂਸਲਿੰਗ 'ਚ ਜਾ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਇੰਨੀ ਗੱਲ ਨੂੰ ਸਮਝਣਾ ਹੈ। ਹੁਣ 26 ਤਰੀਕ ਤੋਂ ਬਾਅਦ 28 ਤਰੀਕ ਤੱਕ ਸਾਰੇ ਕਾਲਜਾਂ ਨੇ ਖਾਲੀ ਸੀਟਾਂ ਨੂੰ ਦੱਸ ਦੇਣਾ ਹੈ ਉਸੇ ਪੋਰਟਲ 'ਤੇ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਨੂੰ ਕਿ ਭਾਈ ਇਹ ਵਾਲੀਆਂ ਸਾਡੀਆਂ ਸੀਟਾਂ ਇਸ ਕੈਟੇਗਰੀ 'ਚ ਇੰਨੀਆਂ ਖਾਲੀ ਰਹਿ ਗਈਆਂ ਹਨ, ਅਤੇ ਉਸੇ ਨੂੰ ਹੀ ਜਿਹੜੀਆਂ ਖਾਲੀ ਸੀਟਾਂ ਰਹਿ ਗਈਆਂ ਹਨ ਉਸਨੂੰ ਡਿਸਪਲੇ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਜਿਸਨੂੰ ਸੈਕਿੰਡ ਕਾਉਂਸਲਿੰਗ ਸਟਾਰਟ ਦਾ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਡਿਸਪਲੇ ਕਰ ਦੇਣੀਆਂ ਹੈ 29 ਤਰੀਕ ਨੂੰ। ਇਹ ਹਰ ਹਾਲਤ 'ਚ ਦੇਖਣਾ ਹੈ, ਜਿਹੜੇ ਚਿੰਤਾ 'ਚ ਨੇ ਕਿ ਸੈਕਿੰਡ ਕਾਉਂਸਲਿੰਗ ਮੈਨੂੰ ਕਾਲਜ ਸਬਜੈਕਟ ਕਈ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਫੀਸ ਦੀਆਂ ਹਨ, ਗੌਰਮੈਂਟ ਕਾਲਜ ਦੇ ਵੀ ਅੱਜ ਕਈ ਕੁਐਸਚਨ ਆਏ ਸੀ, ਉਹ ਮੈਂ ਦੱਸ ਦਿੰਦਾ ਹਾਂ ਕਿ ਥੋੜ੍ਹਾ ਬਹੁਤਾ ਫਰਕ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਗੌਰਮੈਂਟ ਕਾਲਜ ਦੀ ਫੀਸ ਵਿੱਚ। ਡਿਸਪਲੇ ਆਫ ਵੇਕੈਂਟ ਫੀਸ ਇਹ ਹੋ ਗਈਆਂ, ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਣਾ ਹੈ, ਇੱਥੇ ਤੁਹਾਡਾ ਫਰਜ਼ ਬਣਦਾ ਹੈ ਕਿ ਕਾਲਜ ਜਿਹੜੇ ਹਨ, ਫੋਰ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਮੰਨ ਲਓ ਤੁਸੀਂ ਹੁਣ ਜਿਹੜੇ ਹੋ, ਹੁਣ ਪਹਿਲਾਂ ਨਹੀਂ, ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਤਿੰਨ ਕਾਲਜਾਂ 'ਚ ਇੰਟਰਸਟ ਸੀਗੇ, ਇੱਕ ਦੋ ਤਿੰਨ ਚਾਰ ਕਾਲਜ 'ਚ ਇੰਟਰਸਟ, ਤੁਸੀਂ ਉਸ ਕਾਲਜ ਵਿੱਚ ਆਪਣੀ ਕੈਟੇਗਰੀ ਦੀਆਂ ਆਪਣੇ ਮੇਜਰ ਸਬਜੈਕਟ ਦੀਆਂ ਜਾਂ ਕੋਟਾ ਹੁਣ ਨਹੀਂ ਰਹੇਗਾ, ਮੋਸਟ ਪ੍ਰੋਬੇਬਲੀ ਕੋਟਾ ਜਿਹੜਾ 15% ਵਾਲਾ ਕੋਟਾ ਹੈ ਉਹ ਕਨਵਰਟ ਹੋ ਕੇ ਇੱਧਰ ਚਲਿਆ ਜਾਏਗਾ। ਇਹ ਇਸ ਵੀਡੀਓ ਦੀ ਅਜੀਬ ਗੱਲ ਹੈ, ਪੇਜ ਨੰਬਰ 15 'ਤੇ ਲਿਖੀ ਹੋਈ ਇੰਸਟਰਕਸ਼ਨ ਹੈ ਇਹ, ਕਿ ਜਿਹੜਾ 15% ਦਾ ਕੋਟਾ ਹੈ ਸੈਕਿੰਡ ਕਾਉਂਸਲਿੰਗ ਵਿੱਚ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਮਿਲ ਜਾਏਗਾ, ਇਟ ਮੀਨਸ ਜਿਹੜੀਆਂ ਉਹ ਸੀਟਾਂ ਖਾਲੀ ਰਹਿ ਗਈਆਂ ਹਨ ਉਹ ਵੱਧ ਜਾਂਦੀਆਂ ਹਨ, ਇਸ ਲਈ ਚਾਂਸਿਸ ਤੁਹਾਡੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਥੋੜ੍ਹੇ ਜਿਹੇ ਬਣ ਜਾਂਦੇ ਹਨ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਸੀਟ ਮਿਲਣ ਦੀ ਚਾਂਸ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋ ਗਏ, ਕਿਉਂਕਿ ਹੁਣ 15% ਸੀਟ, ਇਹ 15 ਚੋਂ ਮੰਨ ਲਓ 5 ਭਰੀਆਂ ਸੀ, ਇਟ ਮੀਨ 10% ਸੀਟਾਂ ਖਾਲੀ ਗਈਆਂ, 10% ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਐਡ ਹੋ ਗਈਆਂ, ਮੰਨ ਲਓ ਤੁਹਾਡੇ 101 ਮਾਰਕਸ ਸੀ ਅਤੇ ਲਾਸਟ ਮੈਰਿਟ 102 'ਤੇ ਗਈ ਸੀ, ਹੈ ਨਾ, ਔਰ ਇਹਨਾਂ 'ਚੋਂ ਵੀ 10 ਸੀਟਾਂ ਉਹਦੇ 'ਚ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋ ਗਈਆਂ, ਉਹ 10 ਸੀਟਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਤੁਹਾਡੇ ਸਬਜੈਕਟ ਦੀ ਇੱਕ ਸੀਟ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋ ਗਈ ਆ, ਤਾਂ ਇਸੇ ਨਾਲ ਹੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਫਾਇਦਾ ਹੋ ਜਾਣਾ ਹੈ, 101 ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਉਹ ਸੀਟ ਮਿਲ ਜਾਣੀ ਹੈ। ਸੋ ਇੱਥੇ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵਿਟੀ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਾਲਜ ਕੈਟਾਗਰੀ ਸਬਜੈਕਟ ਇਹ ਪ੍ਰੈਫਰੈਂਸ ਬਣਾ ਕੇ ਰਾਜੇ ਲਿਖ ਕੇ ਬਣਾਉਣੀ ਹੈ, ਇੱਦਾਂ ਲਿਖ ਕੇ ਬਣਾਉਣੀ ਹੈ, ਵਾਰ ਵਾਰ ਵਿਚਾਰ ਕਰਨਾ ਹੈ। 29 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਉਹ ਵਾਲੇ ਤਿੰਨ ਕਾਲਜ ਦੇਖਣੇ ਹਨ, ਜਿਹੜੇ ਇਹ ਤਿੰਨ ਜਾਂ ਚਾਰ ਕਾਲਜ ਜਿਹੜੇ ਪ੍ਰੈਫਰ ਕੀਤੇ, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ਜਿੰਨੇ ਵੀ, ਉਹ ਕਾਲਜ ਤੁਸੀਂ 29 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਖੋਲ੍ਹ ਕੇ ਦੇਖਣੇ ਹਨ ਉਸੇ ਪੋਰਟਲ 'ਤੇ ਜਾ ਕੇ, ਇੱਥੇ ਹੋਏਗਾ, ਪੋਰਟਲ ਵੀ ਦਿਖਾ ਦਿਓ, ਇਹ ਹੈ ਨਾ, ਇਸੇ ਪੋਰਟਲ 'ਤੇ ਆ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਦੇਖ ਲੈਣੇ ਹੈ, ਕਾਲਜ ਵਾਈਜ਼ ਸੀਟ ਮੈਟ੍ਰਿਸਿਸ, ਔਰ ਇੱਥੇ ਡਿਸਪਲੇ ਹੋ ਜਾਏਗਾ, ਆਪਸ਼ਨ ਆ ਜਾਏਗੀ ਕਿ ਡਿਸਪਲੇ ਆਫ, ਇਹ ਦੇਖੋ ਕਿ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ ਕਿ ਅਲਾਟਮੈਂਟ ਔਫ ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਆਫ ਔਨਲਾਈਨ ਸੈਂਟਰਲ ਕੌਂਸਲ ਫਸਟ ਹੈਜ਼ ਬੀਨ ਕੰਪਲੀਟਡ, ਖਰਾ ਖਤਮ ਹੋ ਗਈ ਹੈ, ਸਾਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਕੁਛ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਚਲੋ ਵਾਪਸ ਆ ਜਾਈਏ, ਇਹ ਹੋ ਗਿਆ ਇਹ, ਅਤੇ ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਉਸ ਦਿਨ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਦੇਖ ਲਿਆ, ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਨੋਟ ਕਰਨਾ ਹੈ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਪਹਿਲੀ ਜਿਹੜੀ ਪ੍ਰੈਫਰੈਂਸ ਹੈ ਉਸ ਦੀਆਂ ਕਿੰਨੀਆਂ ਸੀਟਾਂ ਪਹਿਲੇ ਕਾਲਜ 'ਚ ਪਈਆਂ ਹਨ, ਇੱਥੇ ਕਿੰਨੀਆਂ ਸੀਟਾਂ ਪਈਆਂ ਹਨ, ਫੋਰ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਇੱਕ ਪਈ ਹੈ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਜ਼ਰੂਰ ਉਹ ਪ੍ਰੈਫਰ ਕਰੋ, ਨਹੀਂ ਵੀ ਪਈ ਤੁਸੀਂ ਫਿਲ ਕਰ ਦਿਓ, ਕੋਈ ਨੁਕਸਾਨ ਥੋੜ੍ਹੀ ਹੁੰਦਾ। ਦੂਸਰੇ 'ਚ ਕਿੰਨੀਆਂ ਪਈਆਂ, ਤੀਸਰੇ 'ਚ ਕਿੰਨੀਆਂ ਪਈਆਂ, ਉਹ ਤੁਹਾਡਾ ਹੌਸਲਾ ਬਣਾ ਦੇਗਾ, ਅਸੈਸਮੈਂਟ ਹੋ ਜਾਏਗੀ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲ ਸਕਦੀ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ। ਦੂਸਰਾ, ਉਸਨੂੰ ਕੱਟ ਆਫ ਜਿਹੜੀ ਉਸ ਕਾਲਜ ਦੀ ਰਹੀ ਹੈ, ਹੈ ਨਾ, ਇੱਥੇ ਕੱਟ ਆਫ ਹੈ ਸਾਡੇ ਕੋਲ, ਇਹ ਕੱਟ ਆਫ ਲਿਸਟ ਇਹ ਹੈ ਨਾ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਲੈਣਾ ਹੈ ਕਿ ਕਿੰਨੀ ਕੱਟ ਆਫ ਤੁਹਾਡੀ ਕੈਟਾਗਰੀ ਤੁਹਾਡੇ ਸਬਜੈਕਟ ਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਏਗਾ, ਮੈਨੂੰ ਸੈਕਿੰਡ 'ਚ ਮਿਲ ਜਾਏਗੀ। ਹੁਣ ਔਨਲਾਈਨ ਅਪਲੋਡ ਆਫ ਕੁਆਲੀਫਾਈਂਗ ਡਿਗਰੀ ਮਾਰਕਸ ਬਾਏ ਕੈਂਡੀਡੇਟ ਫੋਰ ਦੋਜ਼ ਕੈਂਡੀਡੇਟ ਹੂ ਹੈਵ ਨੋਟ ਪ੍ਰੋਵਾਈਡਡ ਮਾਰਕਸ ਬਿਫੋਰ ਫਸਟ ਔਨਲਾਈਨ ਕਾਉਂਸਲਿੰਗ। ਹੁਣ ਇਹ ਨੈਗੇਟਿਵ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਕੰਪੀਟੀਸ਼ਨ 'ਚ ਹੋਰ ਵੀ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋ ਰਹੇ ਨੇ, ਫੋਰ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਮੰਨ ਲਓ 1000, ਮੰਨ ਲਓ 1000 ਜਣਿਆਂ ਨੇ BA ਦਾ ਰਿਜ਼ਲਟ ਨਹੀਂ ਸੀ ਆਇਆ, ਗ੍ਰੈਜੂਏਸ਼ਨ ਦਾ ਰਿਜ਼ਲਟ ਨਹੀਂ ਸੀ ਆਇਆ, ਉਹ ਹੁਣ ਇੱਥੇ ਰਿਜ਼ਲਟ ਅਪਲੋਡ ਕਰਨਗੇ, ਰਿਜ਼ਲਟ ਅਪਲੋਡ ਕਰਨ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਵਿੱਚ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਫਸਣਗੇ ਅਕੋਰਡਿੰਗ ਟੂ ਦੀਅਰ ਰੈਂਕ। 30 ਅਤੇ 31 ਅਗਸਤ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ
रिजल्ट जिहड़ा है ऑनलाइन अपलोड करना है डीएमसी जिहड़े ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन दे हो सकते हैं हु हैव नॉट प्रोवाइडेड मार्क्स बिफोर फर्स्ट काउंसलिंग है ना जिन्होंने नहीं किए तुसी जे किए है तुसी नहीं करने ये तुहाडा नहीं है जिहड़े जिन्होंने सीट अलॉटमेंट हो चुकी है उन्होंने लिए नहीं है हुण इत्थे शिफ्टिंग ऑफ कॉलेज द कैंडीडेट हु हैव बिन एलोकेटेड द कॉलेज एज पर देयर फर्स्ट चॉइस हैव टू पे ए शिफ्टिंग फीस 1000 इन केस दे वांट टू शिफ्ट टू द अदर कॉलेज इन द सेकेंड काउंसलिंग मैनू लगता थोड़ा क्योंकि फोन बड़े आते हैं मैं चंगी तरह इदा करके समझा देवां तुसीं इस कॉलेज विच फीस जमा करवा चुके हो तुसीं तुहानूं अलॉट होया सी है ना हुण तुसीं येलो वाले कलर विच जाना चाहुंदे हो तुसीं देख लिया है कि इत्थे सीट पई है ना 28 तरीक नूं विजिट करके भी देख सकते हो तुसीं जे एडमिट हो चुके इत्थे फीस दे चुके हो जमा करा चुके हो मान लो 15,000 रुपया तुसीं जमा कराता 10,000 जमा कराता वटैवर तो हुण तुसीं अप्लाई कर रहे यूनिवर्सिटी नूं कि मैं सैकेंड काउंसलिंग जाना है तुहाडा 1000 रुपया यूनिवर्सिटी लेगी ओके 1000 रुपया लेगी जे 1000 रुपया लैन तो बाद जे प्रोसैस विच ए ना समझो कि तुहाडी 100% है कि इत्थे शिफ्टिंग हो जाएगी जरूरी नहीं है जे नहीं है तो 1000 शिफ्टिंग नहीं होएगी सीट उत्थे नहीं अवेलेबल जे तुसी अगला कॉलेज भरिया है हाँ उत्थे शिफ्टिंग हो सकती है शिफ्टिंग लई भी ज़्यादा तुसी कॉलेज मेरे ख्याल भर सकते हो सो इस तरह तुसी फीस जमा करवाई है तो तुहानू जिहड़े चार्जिज पैणगे उस जमा कराई फीस वाले केसिज नू जे चेंज करना चाहते हैं उन्हें शिफ्टिंग वाले केस कहिंदे ने ते ओ होएगी 30 to 31 दे विच इत्थे भी 30 to 31 दे विच है इट मीनस ऑनलाइन अपडेशन जिहड़ी है 30 to 31 दे विच होनी है और ये फीस भी तुसी 30 to 31 दे विच 5 बजे तो पहला जमा करानी है किस तरह होएगी इत्थे जाके तुसी उस तरह लॉगिन करना है कैंडीडेट लॉगिन करन तो बाद कैप्चा फिल किया आईडी पासवर्ड फिल करके लॉगिन कर ली लॉगिन करन तो बाद तुहाडी डिटेल फिल खुल जाएगी फिल खुलन तो बाद इत्थे आएगी चॉइस फिलिंग ओके उस चॉइस फिलिंग नूं तुसी क्लिक करना है इत्थे नहीं खुलेगी क्योंकि इस वेले उन्होंने बंद की हुई है ये देख सकते हो सॉरी चॉइस फिलिंग डेट्स आर वर 9th अगस्त है ना पहला 9 अगस्त सी है ना हुण ये की है 30 to 31 नूं इत्थे जिहड़ी डेट है दसदा इत्थे जाके आ है ना है ये होएगी 1 to 3 1 सितंबर to 3 सितंबर दे विच ठीक ये चॉइस फिलिंग होएगी उदो तुसी जिवें दस्या उत्थे जाके फिल करनी है तो ये जिहड़ी फीस पे होनी है वह 30 to 31 दे विच हो जाएगी ठीक बिफोर 5 बजे तो पहला जे इदा नहीं है ना उदो फॉर्म आएगा उदो पता लग जाएगा जे उदो नहीं हुंदी इंस्ट्रक्शन आती है मैं उदो चैक करके दस दाँगा कि शायद 1 to 3 तो नहीं फीस ये नाल ही तो नहीं पे होनी ऑनलाइन चॉइस फिलिंग फॉर मेजर सब्जेक्ट कॉम्बीनेशन एंड कॉलेज फॉर द क्वालीफाइड कैंडीडेट ऑन द बेसिस ऑफ वैकेंट सीट्स अवेलेबल इन द इंस्टीट्यूट आफ्टर फर्स्ट काउंसलिंग जो पहली काउंसलिंग से सीटा खाली रह गई हैं उन्होंने भरन लई तुसी चॉइस फिल अपनी फिर तो कर सकते हो मैं दोबारा दस दूँगा चॉइस फिल करन दा मतलब ये नहीं है पुरानी चॉइस ही तुसी रखनी है जे तुसी फीस अप्लाई कर दिती है ये फीस इत्थे पे कर दिती है और चॉइस फिल नहीं की उन्होंने पुरानी वाली चॉइस तुहाडी चक लैनी है इसलिए तुसी चॉइस जरूर फिल करो चेंज कर करने चाहते हो तो जरूर करो बार बार दस दें डेट बहुत बार पूछी जाती है 1 to 3 सितंबर फिर डिस्प्ले हो जाएगी मैरिट लिस्ट 4 सितंबर 6 बजे हो जाएगी डिस्प्ले ऑफ प्रोविजनल मैरिट लिस्ट जिमें पिछली बार हुई सी रिपोर्टिंग द डिस्क्रिपेंसी ऑनलाइन थ्रू ईमेल ओनली जे कुछ गलत फिल किया गया है तो उन्होंने ईमेल करनी है टीचर्स डे वाले दिन 5 सितंबर टीचर्स डे है ना सो वो डिस्क्रिपेंसीज रिमूव कर देंगे ईमेल तुसी करती रिमूव हो गई टेंशन रिलीफ उस तो बाद डिस्प्ले फाइनल मैरिट लिस्ट 6 सितंबर 2023 5 बजे शाम नू हो जाएगी एलोकेशन ऑफ सीट्स टू कैंडीडेट अगेंस्ट द अनफिल्ड सीट्स एंड डी रिजर्वेशन सीट्स ऑफ कैटेगरीज अनफिल्ड ड्यू टू नॉन अवेलेबिलिटी ऑफ कैंडीडेट इन द पर्टिकुलर कैटेगरी एज पर पॉलिसी वेरी इंपॉर्टेंट दिस इज वॉट इज वेरी इंपॉर्टेंट डी रिजर्वेशन एक तो अनफिल्ड सीट सी फॉर एग्जाम्पल एक सीट सी एस सी कैटेगरी की ओके वो सी मान लो एस एस टी विच एस सी कैटेगरी की एस कैटेगरी अगों एस सी दे विच डिवीजन बनती है एक्स सर्विसमैन कुछ है मान लो उस सबजैक्ट का बच्चा अवेलेबल ही नहीं है उन्हें अवेलेबल नहीं है तो वह सीट खाली जा रही है तो सीट खाली जान दे तो बाद वो जेड़ी सीट है वो किसी होर मोस्ट क्लोजली रिलेटेड कैटेगरी नू जांदी है वो जनरल नू सिद्धी नहीं जांदी लास्ट तक जनरल नू जांदी है
सो इत्थे साडा कोई रोल नहीं है। इत्थे इन्हां ने लिखा है कि डी रिजर्वेशन पॉलिसी मीन अनफिल्ड ड्यू टू नॉन अवेलेबिलिटी ऑफ कैंडिडेट इन दी पर्टिकुलर कैटागरी और कैटागरीज, है ना, एज पर पॉलिसी। ये एज पर पॉलिसी समझ नहीं आती मैनूं, बड़े फोन आते हैं क्योंकि डी रिजर्वेशन जे तुसीं देखना हो डी रिजर्वेशन इन पंजाब उत्ते एक वीडियो पाई सी क्रिटिकल एनालिसिस से, मैनूं बड़े उहदे फोन भी आते हैं। तो वह जॉब लई है इस चीज़ उदों भी हुंदी है, मान लो तुहाडी किसी एक कैटागरी की सब कैटागरी के विच, है ना, वो कोई बंदा नहीं आया जिवें एसटी नहीं मिलते, है ना, बच्चे तो वह सीट किनू जानी है, वह फिर डी रिजर्वेशन पॉलिसी होंदी है, उहदे मुताबक कुछ सीट जिहड़ी शिफ्ट होंदी है। सो वो पॉलिसी की है वो क्लीयरली जल्दी नहीं समझ आती। डी रिजर्वेशन ऑफ पंजाब वो तुसीं देख सकते हो, पर जॉब लई इत्थे जरूरत नहीं है तुहानूं देखण दी, इसलिए इत्थे ही रही है हजे। सो 7 सितंबर नूं 8 बजे नूं तुसी ये तुहानूं सीट्स ये रिजल्ट जिहड़ा है नॉर्मली उस तो पहले ही यूनिवर्सिटी पा दिंदी है। अमित कौर सर बड़े फास्ट चल रहे हैं, सो वो कर देंगे बिल्कुल, है ना, रिपोर्टिंग एट एलोकेटेड कॉलेज। फिर तुहानूं 2 दिन दिते जाणगे 8 ते 9 सितंबर, तुसी जाके जे सैटिस्फाई हो उत्थे लैनी है सीट, तो उत्थे डॉक्यूमेंट वेरीफिकेशन करवाउण तो बाद अपनी फीस, बस चार्जेज, होस्टल चार्जेज, मेजर माइनर जिन्नियां भी क्वेश्चन है पूछण तो बाद तुसी इत्थे फीस जमा करा देंदे हो। दूसरा फिर भी है इत्थे नहीं सैटिस्फाई नहीं कराउंदे तां थर्ड काउंसलिंग विच कुछ होएगा, की होएगा मैं कुछ क्लीयर नहीं कहना, लेकिन कुछ होएगा। जिन्हां ने जिहड़ा उह दित्ता है इंट्रस्ट टैस, इसलिए शुरू विच कहिंदा सी कि इंट्रस्ट टैस दे दईओ, इंट्रस्ट टैस दे दईओ, ये पैसे तो धक्के मुक्की बच जाएगा, सो इत्थे हो तो तुहाडा बचा हो जाएगा। ठीक, सो इत्थे जिहड़ी है सैकेंड काउंसलिंग खत्म हो जाती है। मैनेजमेंट जिहड़ा कोटा है उस तो अलग वीडियो बनाया है, वो अलग तो देख सकते हो, वो शुरू हो जाएगा। सो शिफ्टिंग ते सैकेंड काउंसलिंग इकट्ठे ही, शिफ्टिंग इज़ पार्ट ऑफ सैकेंड काउंसलिंग, दैट इज़ वाई एक वीडियो इन्हों का बनाता। इस रिगार्डिंग कोई क्वेश्चन हो पूछ सकते हो। थैंक यू। कभी अलविदा ना कहना।